दोस्तों मैं फिर से नमस्कार करता हूं मेरे इस YouTube चैनल पे। आज मैं करने वाला अनबॉक्सिंग। यदि अनबॉक्सिंग करने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ताकि मैं अच्छी अच्छी वीडियो लाता रहता हूं। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने अमेज़ॉन पे मैंने ये नोवा ट्रिमर मंगाया था, ले सकते हैं। थोड़ा इसमें रिसिप्ट पे लिखा हुआ है, इसे देखिए। मैक्सल नोवा ट्रिमर फॉर्मेट 216 कलर में वेरी। देखिए ये ट्रिमर आपको इस अमेज़ॉन पे जाएंगे साइट पे आपको मिल जाएगा। देखिए मैक्सल नोवा ट्रिमर फॉर्मेट, ये देखिए मैंने यही खरीदा हुआ 349 का है और ये 329 का है। दो वेरिएंट में है। मैंने ये खरीदा 329। ठीक है, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए कितनी पैकिंग, इतनी अच्छी सुंदर पैकिंग लग रही है। लिखा हुआ है प्रोफेशनल ट्रिमर। देखिए स्पेसिफिकेशन में सब लिखे हुए हैं, आप लोग पढ़ लीजिएगा। चलिए हम लोग इसको खोलते हैं अंदर। तो इसमें क्या क्या मिल रहा है, ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। देखिए ऑरेंज कलर का नोवा प्रोफेशनल है। इसमें मुझे 3 ये जाके एक ग्रिल वो मिले हुए हैं। ठीक है, इसमें साइज दिया हुआ है 9mm, 6mm और 3mm। सबसे छोटा अगर आपको बनाना है तो 3mm है, उससे बड़ा अगर आपको ना तो 6mm, 9mm, 3 साइज में दिए हुए हैं। ठीक है, अब इसकी बात कर लेते हैं। इसकी बैटरी कितनी एमएच, चलिए देखते हैं। इसकी बैटरी अगर खुद देखिए, बैटरी है ये निकल कैडमियम की बैटरी। देखिए 600 mAh की बैटरी है, जो कि रिचार्जेबल है। देखिए चल भी रहे हैं। ठीक है, अभी देखिए इसके साथ क्या है, इसके साथ ये ब्रश मिला हुआ है साफ करने के लिए, यदि कोई धूल चली जाए। और ये दूसरा है, ये डाटा केबल मिला हुआ है इसे चार्ज करने के लिए। और इसमें ऑयल है। डाटा केबल हम लोग खोल लेते हैं, देखते हैं कितना बड़ा है। ठीक है, इसका साइज देख लेते हैं। देखिए ये इतना बड़ा, काफ़ी सही है, ऐसे सही है। इसको इसमें ऐसे लगा दीजिए। ये देखिए ऐसे लगा दीजिए। उसके बाद आप ऐसे चार्ज कर सकते हैं इसको। इसकी बैटरी अच्छी है क्योंकि निकल कैडमियम की है। और उसमें देखिए ये ऑयल है, यदि हमारी इसमें कोई रस्टिंग वस्टिंग लग जाती है तो ऑयल इससे आप साफ कर सकते हैं। ये देखिए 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 इतना अच्छा है क्या ना। कि अगर आप चार्ज करते हो तो इसमें बैटरी बताएगा, ये इंडिकेट करेगा कि बैटरी फिल होगी कि नहीं फिल होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि अच्छी वीडियो मैं लाता रहता हूँ। जय हिंद, जय भारत।